अस्सलामुअलैकुम। ताज़ा तरीन सेटेलाइट तस्वीर पर नज़र डालें तो पंजाब के बेशतर मकामात पर मतला साफ दिखाई दे रहा है। कुछ इंतहाई जनूब मगरबी जो पंजाब के इलाके हैं, कोह सुलेमान से मुल्हिका इलाके, इन इलाकों में हल्के फुल्के बादल दाखिल हो रहे हैं। ये बादल आपको अगले 24 घंटों के दौरान पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की पतली परत की सूरत में देखने को मिलेंगे। अलबत्ता दोपहर के बाद लोकल एक्टिविटी का इम्कान कोह सुलेमान पर मौजूद है, जिसके गहरे बादल मैदानी इलाकों का रुख भी करेंगे। आंधी चलने के इम्कान मौजूद हैं, लेकिन ज़्यादातर मकामात पर बारिश का कोई इम्कान नहीं है, क्योंकि यहाँ पर खुश्क हवाएं होंगी, नमी का तनासुब कम होगा। बादल तश्कील पाए भी तो गरज चमक का सबब बनेंगे। ताहम जो कोह सुलेमान से मुल्हिका इलाके हैं, इन इलाकों में कहीं कहीं बारिश और यालाबारी रिकॉर्ड हो सकती है। इसी तरह इंतहाई शुमाल मगरबी पंजाब के इलाकों में भी यहाँ पर बुध के दिन बादल बनने, बारिश का इम्कान मौजूद है। अगर इस वक्त देखें तो यहाँ पर कश्मीर के इलाकों में गहरे बादल मौजूद हैं। अगर यहाँ पर कोई जो है आंधी चलती है तो उसके असरात हमें कश्मीर से मुल्हिका पंजाब के इलाकों में कहीं कहीं देखने को मिल सकते हैं। अगर हम बुध 16 अप्रैल की बात करें तो पंजाब के जिन इलाकों में कुछ इम्कानात बेहतर हैं, उनमें वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, जेहलम, गुजरात, सियालकोट, नारोवाल, वजीराबाद, मंडी बहाउद्दीन, गुजरांवाला, हाफिजाबाद, इसके अलावा शेखुपुरा और लाहौर के कुछ इलाके शामिल हैं। यहाँ पर गरज चमक के बादल तश्कील पाएंगे। अब लाजिम नहीं है कि इन इलाकों में हर जगह पर ही बारिश हो। जहाँ पर थंडर सेल ताकतवर रहेंगे वहाँ बारिश देखने को मिल जाएगी। तेज़ से शदीद हवाएं और आंधी चलने के इम्कानात मौजूद होंगे। कैप इंडेक्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है, इसलिए जो गरज चमक के बादल तश्कील पाएंगे उनमें बिजली गिरने जैसे नाखुशगवार वाक़यात भी पेश आ सकते हैं। यालाबारी का इम्कान भी मौजूद रहेगा। अगर तलगंग, खुशाब, सरगोदा, मियाँ वाली, चिन्योट, फैसलाबाद, ननकाना साहब, कसूर, उकाड़ा, इन इलाकों की बात करें, यहाँ भी बादल आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे, लेकिन ज़्यादातर मकामात पर कोई खातिर खा एक्टिविटी हो इसका इम्कान नहीं। अलबत्ता तेज़ हवाएं या आंधी चलने के इम्कानात मौजूद रहेंगे। बात करें यहाँ पर हवाओं की तो आज रात से कल के दौरान भी यहाँ पर मशरकी हवाएं चलने के इम्कानात मौजूद हैं। उसके दिन के दौरान ज़्यादातर इलाकों में यहाँ पर जनूब की हवाएं चलेंगी, यहाँ पर सर्कुलेशन होगा, यहाँ पर शुमाल की हवाएं चलने के इम्कानात मौजूद हैं और काफ़ी तगड़े थंडर सेल तश्कील पा सकते हैं कश्मीर और इसके मुल्हिका इलाकों में। यहाँ पर जो है वो बाज़ मकामात पर शदीद मौसमी हालात का सामना भी करना पड़ सकता है। बात करें 17 की तो 17 को भी ज़्यादातर इलाकों में बादल आपको देखने को मिलेंगे। एक दो जगहों पर जिसमें खित्ता पुठवार के इलाके शामिल हैं, कोई बारिश हो जाए तो अनहोनी बात नहीं है, लेकिन 99% इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा। 18 से लेकर 20 अप्रैल के दौरान पंजाब के शुमाली इलाका जात शामिल हैं, जिसमें वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद शामिल है। इसके अलावा मरी, रावलपिंडी, अटक, जेहलम, गुजरात, सियालकोट, नारोवाल, इसके अलावा चकवाल के इलाके शामिल मंडी बहाउद्दीन, वजीराबाद, गुजरांवाला, हाफिजाबाद, शेखुपुरा, इन इलाकों में बादल बनने के इम्कानात मौजूद होंगे। बाकी लाहौर, कसूर के इलाके शामिल हैं, शेखुपुरा, ननकाना साहब के जो शेखुपुरा के जो जनूबी इलाके हैं, इसके अलावा बाकी वस्ती और जनूबी इलाकों में आपको बादल ज़रूर यहाँ पर 17 तक देखने को मिलेंगे, लेकिन 18, 19, 20 के दौरान यहाँ पर ज़्यादातर मकामात पर मतलब साफ रहेगा। आपको आगाह किया था कि एक सर्कुलेशन तश्कील पाएगी, ईरान पर हाई प्रेशर होगा, यहाँ से जो हवाएँ आएँगी वो ज़्यादातर खुश्क होंगी, जिसके सबब से इन इलाकों में बारिश बरसने के इम्कानात नहीं हैं। अलबत्ता 16 और 17 को आपको बताया था कि यहाँ पर बादल बनने का इम्कान मौजूद रहेगा। किसान भाई अपनी मामूल की सरगर्मियाँ जारी रखें। फ़िलहाल किसी बड़ी तगड़ी बारिश का इम्कान इन वस्ती और जनूबी इलाकों में नहीं है। ताहम खित्ता पोठवार और राइस जोन के इलाकों में अगले 24 घंटों के दौरान यानी 16 अप्रैल को शाम रात तक यहाँ पर बादल बनने, चंद एक मकामात पर आंधी के साथ बारिश और यालाबारी का इम्कान मौजूद है। यहाँ के किसान भाई मोहतात रहें।